एक बार की बात है। एक शेर था जिसका नाम था सिंहू। जंगल में सब उससे डरते थे, लेकिन सिंहू की एक समस्या थी। उसे हंसते समय बहुत जोर से हिचकी आती थी। एक दिन एक छोटी चींटी ने जोक सुनाया। शेर अंकल, अगर आप दाढ़ी मुंडवा लें तो क्या कहेंगे? शेर बिना बालों वाला। सिंहू इतना हंसा कि हिचकी, हिचकी, हिचकी। पूरा जंगल हंसते हंसते लोटपोट हो गया। तभी हिचकी रोकने के लिए बंदर ने जोर से भू कर दिया। सिंहू डर गया और हिचकी रुक गई। सभी बोले, वाह, आज चींटी और बंदर ने शेर को हरा दिया।